हेलो एवरीवन, मेरा नाम है एरिक और आप देख रहे हैं अरीना फिल्म इंस्टीट्यूट का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम 3 टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। नॉइस क्या होती है, किन 2 कंपोनेंट से मिलकर नॉइस बनती है, और थर्ड मेथड में हम प्रैक्टिकली नॉइस रिडक्शन को कैसे यूज करना है वो देखेंगे बिना क्वालिटी और डिटेल को लूज किए। सबसे पहले समझ लेते हैं नॉइस क्या होती है। जब भी कैमरा सेंसर के पास लाइट की कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होती तब उसे स्ट्रगल करना पड़ता है कि स्पेसिफिक लाइट की इंटेंसिटी क्या है और कलर कौन सा है। जब वो कैलकुलेशन नहीं कर पाता तो सेंसर बेसिकली फोर्स करता है उस डेटा को कंप्लीट करने के लिए। अब वो डेटा कैसे कंप्लीट करता है, जो आसपास के नेबर पिक्सल्स होते हैं वहां से वो डेटा कलेक्ट करता है, और जो इनकम्प्लीट डेटा है जहां पे लाइट इन्फॉर्मेशन नहीं है उसको कंप्लीट करने की कोशिश करता है। इस ऑपरेशन में कई बार गलत इन्फॉर्मेशन पास हो जाती है जिसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं नॉइस। नॉइस 2 कंपोनेंट के साथ मिलकर बनती है, ल्यूमा एंड क्रोमा। अगर आप डिविंची रिजॉल्व में या मोशन इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको 2 प्रॉपर्टीज देखने को मिलेंगी, ल्यूमा एंड क्रोमा। इसके बारे में भी अभी बात करते हैं। पहले इसको समझ लेते हैं ल्यूमा और क्रोमा में डिफरेंस क्या है। ल्यूमा का मतलब होता है ल्यूमिनेंस, जिसको हम डिविंची रिजॉल्व में वाई चैनल भी बोल देते हैं। तो ये आपको ब्लैक और व्हाइट पिक्सल्स में आपको नॉइस दिखती है। क्रोमा नॉइस का मतलब होता है कलर्ड नॉइस, जो मिक्स होके बनती है तीनों चैनल से, रेड, ग्रीन एंड ब्लू। इन दोनों चैनल को यूज करने से पहले आपको शॉर्ट में एनालाइज करना होता है कि प्रॉब्लम किस चैनल में है। अगर आप डिविंची रिजॉल्व का फ्री वर्जन यूज कर रहे हैं तो मोशन इफेक्ट्स आई थिंक काम नहीं करेगा। आपके पास स्टूडियो वर्जन होना जरूरी है नॉइस रिडक्शन का प्रॉपरली यूज करने के लिए। यहाँ पे आपको 2 टैब दिखते हैं, टेम्परल नॉइस और स्पेशल नॉइस। इन दोनों में क्या डिफरेंस है पहले इसको समझ लेते हैं, क्योंकि दोनों ही नॉइस रिडक्शन का काम करते हैं। टेम्परल नॉइस के नीचे है फ्रेम्स का ऑप्शन। यहाँ पे आप 0 से लेके 5 तक के फ्रेम्स को सिलेक्ट कर सकते हो बेस्ड ऑन दैट फ्रेम कि आपने जितने फ्रेम को सिलेक्ट किया है। जैसे यहाँ पे हम 2 फ्रेम्स को सिलेक्ट करते हैं। डिविंची रिजॉल्व का एल्गोरिदम 2 फ्रेम्स में सिमिलर नॉइस को पिक करता है। अगर 2 फ्रेम्स में उसको सिमिलर नॉइस दिख रही है, बिल्कुल सेम, वो पहले फ्रेम में भी है और दूसरे फ्रेम में भी है, वंस वो 2 फ्रेम में से सैंपल लेता है, पूरी इमेज में से उसका एल्गोरिदम नॉइस को रिमूव कर देता है। यहाँ पे जितना बड़ा नंबर होगा उसके हिसाब से आपका जीपीयू और रैम यूज होगा, तो स्पीड भी आपके सिस्टम की स्लो होगी। अगर नॉइस बहुत ज्यादा है तभी आप इसको सेट कीजिए 5 के ऊपर, अदरवाइज 1 और 2 से काम चल जाता है। मोशन एस्टीमेट टाइप में 3 ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, फास्टर, बेटर एंड नन। जो भी शॉट में मूविंग सब्जेक्ट होता है उसके ऊपर अगर अनवांटेड आर्टिफैक्ट्स ना बने उसके लिए इस प्रॉपर्टी को यूज किया जाता है। मोशन रेंज का मतलब है कि सब्जेक्ट जो मूव कर रहा है वो कितनी फास्ट मूव कर रहा है। अगर स्लो मूव कर रहा है तो हम स्मॉल का चूज करेंगे, अगर थोड़ा फास्ट मूव कर रहा है मीडियम का, बहुत फास्ट मूव कर रहा है तो लार्ज का। डिपेंड ऑन दैट आप इन प्रॉपर्टीज को यूज कर सकते हैं। फिर आपके पास थ्रेशोल्ड का ऑप्शन आता है, ल्यूमा और क्रोमा, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर आप इन प्रॉपर्टी को यूज करते हैं तो ये दोनों इक्वली काम करेंगी। आप इस प्रॉपर्टी को अनगैंग करके ल्यूमा और क्रोमा को डिफरेंट डायल कर सकते हो कि मुझे इसकी प्रॉपर्टी लेट्स से 6 करनी है, इसकी समथिंग डिफरेंट करनी है, तो ये दोनों प्रॉपर्टी एक दूसरे से डिफरेंट हो जाएंगी। पहले ये लिंक थी एक दूसरे के साथ, अभी हम इसको रीसेट कर देते हैं। अभी हम बात करते हैं स्पेशल नॉइस रिडक्शन के ऊपर। अगर थोड़ी फैंसी बात करें तो ये बेसिकली ब्लर कर देता है उन पिक्सल्स को जहां पे इसको नॉइस दिखती है। तो यहाँ पे सबसे पहला आपके पास मोड आता है फास्टर, फिर बेटर, फिर एनहांस्ड। रेडियस में आपके पास 3 ऑप्शंस होते हैं, स्मॉल, मीडियम एंड लार्ज। ये डिपेंड करता है जो ब्लर आप ऐड करेंगे उसका साइज कितना होना चाहिए। तो हम इसको स्मॉल पे सेट रखते हैं। जब हम बेटर के ऊपर सेट कर लेते हैं तो यहाँ पे हम इन दोनों प्रॉपर्टी को अलग नहीं कर सकते, यानी कि हम जब भी ये प्रॉपर्टी को इंक्रीज करेंगे ये दोनों प्रॉपर्टी साथ में इंक्रीज होंगी। इसके मल्टीपल और भी मेथड्स हैं, बट यहाँ पे आपको इस मेथड की जरूरत नहीं है। हमने अपना बेसिक नोटरी स्ट्रक्चर क्रिएट कर लिया है और लास्ट नोड के ऊपर हमने CST अप्लाई किया है। नॉइस रिमूव करने से पहले मैं शॉट को थोड़ा बैलेंस कर लेता हूँ। एक्सपोजर इंक्रीज कर रहे हैं। ये बेसिकली कोई भी कलर करेक्शन की क्लास नहीं है, मैं अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। अभी हमें वेक्टर स्कोप ग्रीन की तरफ इंडिकेट कर रहा है तो हम थोड़ा ग्रीन माइनस कर देते हैं यहाँ पे, समथिंग लाइक दैट। यहाँ पे थोड़ा कॉन्ट्रास्ट ऐड करते हैं। अभी हम नॉइस रिडक्शन का यूज करते हैं। मुझे ज़्यादा टेम्परल नॉइज यूज़ करना पसंद नहीं है। मैक्सिमम केसेस में हम स्पेशल नॉइज के साथ ही कंप्लीट कर लेते हैं। अगर मुझे कई बार प्रॉब्लम आती है तो हम टेम्परल नॉइज को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं स्पेशल नॉइज को यूज़ कर रहा हूँ। अभी हम इसको सेट करते हैं बेटर के ऊपर।
और यहाँ पे रेडियस को करते हैं स्मॉल। अभी इस प्रॉपर्टी को हम इंक्रीज करते हैं धीरे धीरे करके, और मुझे इसका तब तक यूज़ करना है जब तक बिग चेंज मुझे पिक्चर में दिख रहा हो। जब ये टूल सिर्फ प्रॉपर्टी को इंक्रीज करना शुरू कर दे और इमेज में कोई भी डिफरेंस ना आए, तब आपको उसको रोक देना है। मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। 60 के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सिर्फ प्रॉपर्टी डायल कर रहा है, कोई बड़ा चेंज नहीं हो रहा। तो यहाँ पे हम 60 पे इसको स्टॉप कर देते हैं। ऑलमोस्ट नॉइस रिमूव हो चुकी है, अगर आप देख पाए तो। ये देखिए, अगर किसी शॉट में बहुत ज़्यादा नॉइस है तो हम प्रॉपर्टी को 100% क्रैंक कर देंगे। जब आप इस प्रॉपर्टी को 100% क्रैंक कर देते हो और वीडियो को प्ले करते हो तो यहाँ पे आपको आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलते हैं। उसका सिंपल सोल्यूशन ये है कि हम फिर क्वालिफायर और विंडोज का यूज करके पर्टिकुलर उस एरिया को टारगेट करते हैं। यहाँ पे ब्लैक्स में नॉइस बहुत ज्यादा है तो मुझे उसको रिमूव करना है, तो शिफ्ट टच प्रेस करेंगे, हाइलाइट्स को ऑन कर लेंगे, ल्यूमिनेंस का यूज करके हम इस प्रॉपर्टी को यूज करते हैं, समथिंग लाइक दैट, और इसको थोड़ा सॉफ्ट कर देते हैं। आई थिंक शिफ्ट टच प्रेस करते हैं तो अभी सिर्फ वहीं पे टारगेट होगा जहां पे आपने क्वालिफायर का यूज किया। जब शॉट में नॉइस बहुत ज्यादा होती है तो हम इन मेथड्स का यूज करते हैं। अभी हम दोबारा राइट क्लिक करते हैं, मल्टीपल मेथड्स हैं। अभी हम इसको दोबारा 60 के ऊपर सेट कर देते हैं। अभी जब ब्लर हो रहा है या सॉफ्ट हो रही है इमेज तो टेक्सचर खत्म हो रहा है। उस टेक्सचर को बैक करने के लिए हम यूज करते हैं ग्रेन का। तो यहाँ पे ओपन एफएक्स के टैब में क्लिक करेंगे और यहाँ पे मुझे ऐड करना है ग्रेन। फिल्म ग्रेन को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। अकॉर्डिंग टू साइज आप प्रीसेट ऑलरेडी बने हुए हैं, आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे इसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देते हैं। फिल्म ग्रेन और नॉइस कंप्लीटली डिफरेंट है। काफी लोग इसको सेम समझते हैं पर दोनों कंप्लीटली डिफरेंट है। और यहाँ पे हम इसकी ओपेसिटी को कर देते हैं इंक्रीज, और यहाँ पे मैं थोड़ा स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज कर देता हूं। तो हमने टेक्सचर भी बैक कर लिया है थ्रू फिल्म ग्रेन। अभी मुझे ये फिल्म ग्रेन को लेट्स से मुझे मिड टोन्स में से कम करना है, या मुझे सिर्फ स्पेसिफिक शैडोज के ऊपर टारगेट करना है कि वहां पे मुझे फिल्म ग्रेन नहीं दिखनी चाहिए या कम दिखे, तो हम यहाँ पे क्वालिफायर्स का भी यूज कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे फिल्म ग्रेन में एडवांस कंट्रोल का ऑप्शन है। डबल क्लिक आपको करना है और यहाँ पे आपके पास 3 प्रॉपर्टीज आपको मिल जाएंगी, शैडोज, मिड टोन्स एंड हाईलाइट्स। हम सिर्फ मिड टोन से फिल्म ग्रेन को कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस वैल्यू को समवेयर अराउंड यहाँ पे सेट करता हूँ। हाईलाइट से भी थोड़ा ग्रेन को कम कर देते हैं। आई थिंक ये ठीक रहेगा। तो ऐसे हम पिक्चर का टेक्सचर बैक लेते हैं। एक मेथड के बारे में हम और बात कर लेते हैं, इसको हम डिलीट कर देते हैं। हमारी इमेज 3 चैनल से मिक्स होके बनती है, रेड, ग्रीन एंड ब्लू। हम तीनों चैनल्स को सेपरेट कर लेते हैं और किस चैनल में ज्यादा नॉइस है हम सेपरेटली टारगेट करते हैं। आपको यहाँ पे प्रेस करना है ऑल्ट वाई। जैसे ही आप ऑल्ट वाई प्रेस करते हो तो यहाँ पे स्प्लिटर नोड आपके पास ऐड हो जाते हैं। आपको रेड, ग्रीन एंड ब्लू जो है वो डिफरेंट चैनल्स मिलेंगे। आप हाइलाइट्स के ऊपर क्लिक करके ये तीनों चैनल्स की प्रॉपर्टी को डिफरेंटली देख सकते हो। जैसे ही आप जूम करोगे आप एनालाइज कर सकते हो कि किस चैनल में ज्यादा प्रॉब्लम है। तो हम रेड चैनल में सेम प्रॉपर्टी का यूज करते हैं, बेटर। ग्रीन चैनल और ये ब्लू चैनल। ब्लू चैनल में प्रॉपर्टी थोड़ा मैं कम कर रहा हूं क्योंकि यहां पे मुझे ज्यादा नॉइस दिख नहीं रही है। अभी हाईलाइट मोड को बंद करते हैं और चेक करते हैं ये तीनों नोड्स ने क्या चेंज किया। लुक एट द डिफरेंस। हमारे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली जो चैनल सेपरेट करके हम नॉइस रिडक्शन का यूज करते हैं वो हमें बेटर रिजल्ट देता है। अगर आपको वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको लेनी है वीडियो एडिटिंग और कलर ग्रेडिंग की एडवांस ट्रेनिंग तो वेट किस बात की है, नीचे लिखे नंबर पे कॉल करें या आज ही विजिट करें www.arenafilminstitute.com। नया साल आने के कारण 10% का और डिस्काउंट हमारे कोर्सेज के ऊपर मिल रहा है। अगर आप उनमें से हैं जो कलर ग्रेडिंग को सीरियस लेते हैं
और डिटेल में सभी टूल्स को सीखना चाहते हैं तो आपकी यहाँ पे तलाश खत्म हो जाती है। हमारे इंस्टीट्यूट में आके आप डिटेल में सारी चीज़ों को सीखोगे, सभी मेथड्स और सभी डाउट्स आपके इस कोर्स में क्लियर हो जाएंगे और इस कोर्स करने के बाद आपको किसी भी और इंस्टीट्यूट में या फिर किसी भी कोर्स करने की और ज़रूरत नहीं होगी। ये हम आपसे वादा करते हैं।